अरे पहली शर्त तो तूने कंप्लीट कर दी, अब इस दूसरी शर्त को करके दिखा। इसमें कुछ पत्तियों से बना करके दिखा मुझे अच्छा सा। अरे चंपा रुक, अभी बनाता हूँ तेरे लिए कुछ मस्त सा सामान। ये ले, मैंने तेरे लिए टिड्डा बना दिया। इससे कुछ नहीं होने वाला, कुछ अच्छा बना, बेहतर सा सामान, जब तुझे जाने दूंगी पार्टी के लिए। अरे चंपा को अपनी पावर दिखानी ही पड़ेगी, मेरा जलवा देख के चंपा चौंक जाएगी। अरे चंपा ये देख, मैंने तेरे लिए ड्रैगन बना दिया। अब मैं जाऊं पार्टी करने के लिए, आप लोग भी लाइक सब्सक्राइब करके जाओ।